आपको तो पता ही होगा कि जो हमारा हार्ट होता है वह पूरे शरीर में ब्लड सप्लाई करता है। पर क्या आपको यह पता है कि जो ह्यूमन हार्ट होता है वह इतना प्रेशर तैयार कर सकता है कि वह आपके खून को 30 फीट की ऊंचाई तक पहुंचा सकता है, और जब वह रुकता है तो वह हार्ट अटैक कहलाता है। दोस्तों, और क्या आपको पता है जब आप चीखते हैं तो लोग आपको ब्लेस यू क्यों कहते हैं? क्योंकि जब भी आप चीखते हैं तो आपका दिल 1 मिली सेकंड के लिए रुक जाता है। तो कैसा लगा आपको यह फैक्ट? ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट पाने के लिए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। थैंक यू।